तो मैं आखिरकार अपनी फरारी में बाहर कहीं घूमने जा रही हूँ, क्योंकि घर बैठे बैठे बोर हो गई हूँ। तो चलो फटाफट सामने खड़ी फरारी को स्टार्ट कर देती हूँ। लेकिन दादा रे दादा, ये तो मेरी फरारी नहीं बल्कि साइकिल है। तो चलो फटाफट सामने खड़ी बाइक को स्टार्ट करती हूँ। लेकिन दादा रे दादा, ये भी मेरी बाइक नहीं है, इसलिए फटाफट सामने खड़ी इलेक्ट्रिक स्कूटी पर ये चाबी ट्राई करती हूँ। अरे मम्मी रे मम्मी, ये नालायक स्कूटी भी मेरी नहीं है। अब तो आखिरकार सामने खड़ी एक और स्कूटी पर ही चाबी ट्राई करती हूँ, हो सकता है वही हमारी हो। दादा रे दादा, चलो फटाफट उसमें ही लॉन्ग राइड के लिए चलती हूँ।